गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं स्प्लेंडर आई है हमारे पास और ये बाहर से आई है। गाड़ी जाने वाली है मुंबई है और हमको कस्टमर ने बोला कि मेरे को गाड़ी बिल्कुल शोरूम बना के होना करके, तो बिल्कुल हम उनको गाड़ी पूरी शोरूम बना के देंगे। और इसमें सब पूरे ये पत्रे ये सब ये नए डलेंगे और से लेके ये सब चीज़ें नई डलेंगी इसके अंदर। ये देख सकते हैं ये पूरा नया रहेगा ये।